गाइज़ ये है ग्रैंडी। इसको आज मैं इसका ऑयल चेंज करवाना चाह रहा हूँ। आपको बताऊंगा मैं कौन सा ऑयल डलवाता हूँ आप लोगों के लिए। अपडेटेड ऑयल कैसा ऑयल होता है। तो आइए आज हम इसका ऑयल चेंज करवाने चाहते हैं। इसको थोड़ा सा कार वॉश करवाते हैं। आज है सैटरडे। सैटरडे के लिए एक सब्सक्राइब 1 लाइक तो ऐसा टाउन पे ये एक ये ऑयल आप देख रहे हैं। इनके पास एम्स ऑयल भी होता है और इनके पास मैं आया हूँ। ये मेरी ग्रैंडी सर्विस के लिए जा रही है। आप देख सकते हैं सर्विस के लिए ग्रैंडी जा रही है। इनकी सर्विस फ्री होती है जी। ये ऑयल के साथ देते हैं आपको गिफ्ट। अगर आपको ऐसे शशके और ऐसी वीडियोस देखनी हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। अभी आपको नेक्स्ट सेशन दिखाते हैं। वॉश हो चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत लग रही है माशाल्लाह। तो ये आपको फैसिलिटी मिलती है यहाँ पे आएँ देखें अंदर देखें कितना नेट एंड क्लीनिंग का जो है सारा सिस्टम। कहने का मतलब गाड़ी वहाँ से करवाएं जहाँ से आपको तसल्ली। देखें ये ऑयल डाल रहा है आपके सामने कितना प्योर है। ये गारंटी के अंदर डाल रहा है। ये इन्होंने मुझे फाइनल टच दिया गाड़ी की, आप देख सकते हैं। और ये भाई हैं मुझे भी चाबी हैंड ओवर करें। थैंक यू यार, बहुत शुक्रिया। ये हमारा ब्लॉक एंड है। गाड़ी आपने देख ली हुई है, चारों तरफ से आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं। ये जी गाड़ी बिल्कुल A1 हो चुकी है। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे अप्लाइड फॉर गाड़ी